कौन सा टेंडर चाहिए तुझे, कॉपर का या कोयले का, और स्टेट के किस हिस्से में चाहिए? अरे अपन को पूरा स्टेट ही मांगता है। ये आदमी कौन है सिद्धप्पा? इसे ना पैसों की परवाह है ना पावर का खौफ। लगता है इसे कोई गहरी चोट लगी है। ये किसी भी हद तक जा सकता है। पुष्पा 2.5 अक्षर, नाम छोटा है लेकिन साउंड बहुत बड़ा।